बार बार की खांसी से परेशान हो चुके हैं, सांस लेने में तकलीफ महसूस हो रही है, सीने में जकड़न महसूस होती है, तो ऐसे में ये 3 घरेलू उपचार आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। पहला, अदरक और शहद का मिश्रण का सेवन करना है। दूसरा, हल्दी वाला दूध या हल्का गुनगुना पानी जिसमें हल्दी उबाली है उसका सेवन करना है। तीसरा, आपको डेली बेसिस पर 2 से 3 बार भाप लेनी है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो अस्थमा में आपको बहुत ही ड्रास्टिक चेंज मिलेगा, बहुत रिलीफ मिलेगा आपके फेफड़ों को और आप आराम से सांस ले पाएंगे। और ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।